बिसम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू मोम्स किचन चले आए आज मोम्स किचन में मज़ेदार चपली कबाब सब्स मिर्च के साथ बनाते हैं आपने इसका तजर्बा शायद पहले कभी ना किया हो हम सबसे पहले एक किलो प्याज लेंगे उसको छील कर क्यूब्स की शक्ल में काट लेंगे ताकि हम इसको चॉप कर सकें और इसका पानी निकाल सकें इसी तरह हम आधा किलो टमाटर भी लेंगे इसमें से कुछ टमाटर्स हम पीस लेंगे और कुछ को हम हाथ से काट के शामिल करेंगे हम ग्रीन चिलीज़ लेंगे इसमें से कुछ बारीक और कुछ मोटी ताकि टेस्ट भी आए और तीखापन भी इसी तरह हम अदरक भी थोड़ा सा चॉप कर लेंगे ये तकरीबन एक किलो कीमा है इसको हमने चर्बी के साथ पीस लिया है कीमे वाली मशीन के ज़रिए कीमा कभी भी चॉपर का मत यूज़ कीजिएगा वरना आपके कबाब मज़े के नहीं बनेंगे इसमें हम सबसे पहले डेढ़ खाने का चम्मच नमक का शामिल करेंगे नमक डालने से ये होगा कि इस कीमे में बाइंडिंग आ जाएगी इस कीमे को नमक डालने के बाद हम सबसे पहले अच्छी तरह से मिक्स करना शुरू करेंगे हम इसे थोड़ा सा जोर लगा कर मिक्स करेंगे ताकि ये नमक इसके अंदर अच्छी तरह से शामिल हो जाए इसके बाद हम इस तकरीबन 100 ग्राम मकई का आटा शामिल कर देंगे मकई का आटा जायका भी देगा और इसको थोड़ी सी बाइंडिंग में भी इजाफा कर देगा देखें इन दूसरी चीज़ों के साथ हम इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करना शुरू करेंगे जैसे ही मकई का आटा इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब हम इसके अंदर कुटावा धनिया सूखा धनिया शामिल करेंगे जो तकरीबन दो खाने के चम्मच होगा ये फ्रेश कूटिएगा इसके साथ ही हम इसके अंदर अजवाइन भी डाल देंगे अजवाइन तकरीबन एक चाय का चम्मच है जो इसके बादीपन को दूर करेगा और इसको डाइजेस्ट करने के लिए भी आसान बना देगा अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से दोबारा मिक्स करना शुरू करेंगे देखें आप इसको जितना अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसके जायके में उतना ही इजाफा हो जाएगा हमने चॉप की भी ग्रीन चिलीज इसके अंदर डाली हैं इसके आप पानी हम नहीं निकालेंगे लेकिन ये जो प्याज हम इसके अंदर शव कर रहे हैं इसका पानी हमने निकाल दिया है प्याज को डालने के बाद हम इसके अंदर जो चीज शामिल करेंगे वो रेड चिली फ्लेक्स होंगे तकरीबन दो खाने के चम्मच हम इसके अंदर रेड चिली फ्लेक्स शामिल कर रहे हैं आप सारे मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसके अंदर डाल सकते हैं मैंने जो मसाले इसके अंदर शामिल किए हैं वो बिल्कुल लाइट से हैं बहुत ज़्यादा तीखापन इसको नहीं देंगे इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जैसे ही हमारा मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब हमने जो चॉप किया हुआ अदरक है, वो भी इसके अंदर शामिल कर देंगे वो बहुत ज़्यादा मकदार नहीं है तकरीबन तो एक खाने का चम्मच है अदरक को डालने के बाद हम इसमें जो चीज़ डालेंगे वो ब्लैक पेपर होगी ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर शामिल कर सकते हैं इसके साथ हम इसमें ज़ीरा पाउडर भी डाल देंगे इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसको मैं कसूरी में एक चाय का चम्मच शामिल करेंगे जो इसमें के अरोमे में इजाफा करेगी और इसको और मज़े का टेस्ट देगी इन सब चीज़ों को डालने के बाद हमने जो अपने टमाटर पीस कर और काट के रखे थे वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर का पानी इसके अंदर से मत निकालिएगा अब हम इसके अंदर अनारदाना दो खाने के चम्मच शामिल करेंगे बहुत सारे लोग अनारदाने का टेस्ट पसंद नहीं करते लेकिन चपली कबाब इसके बगैर एड मजा नहीं देते इसलिए बहुत थोड़ी सी मकदार डालिएगा ताकि किसी कबाब में एक से दो दाने आए अब हम इन सब चीज़ों को दोबारा से मिक्स करना शुरू कर देंगे जैसे ही हमारा मटेरियल मिक्स हो जाएगा ये देखिए ये अब एक बाइंडिंग भी देने लगा है और अच्छी तरह से हर चीज़ मिक्स भी हो गई है इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए इसको फ्राई करने की तैयारी करते हैं हम सबसे पहले चर्बी लेंगे बीफ की चर्बी को हम हल्की आंच पर रखेंगे ताकि इसके अंदर से ऑयल निकल आए हमें इतना ऑयल चाहिए कि ये डीप फ्राई हो जाए हम कुछ जगह के ऊपर अंडों के साथ चपली कबाब सर्व किए जाते हैं और कुछ जगह पर बग़ैर अंडों के हम थोड़ा सा मटेरियल अपने दो अंडों को फ्राई करेंगे और इसके अंदर शामिल कर लेंगे मैं थोड़े से कबाब अंडों के साथ सर्व करूंगी और कुछ मैं वैसे ही बनाऊंगी इस अंडों के साथ हम इस मटेरियल को अच्छी तरह से शामिल कर लेंगे एक और ज़रूरी बात हम इसके पहले मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी कि मैं इस चपले कबाब जब भी बनाती हूँ मैं उसके साथ ग्रीन चिलीज़ के साथ भी इसको रैप करके बनाती हूँ ये बहुत मज़े के लगते हैं ग्रीन चिलीज को कट कर लीजिएगा और इस तरह से इसके ऊपर अच्छी तरह से कीमे को रैप कर दीजिएगा इसको जॉइंट फ्री बनाइएगा ताकि ये ऑयल के फ्राई होते हुए खुले ना देखें ये इस तरह से ग्रीन चिलीस भी हम रेडी करेंगे इसको रेडी करने के बाद हम एक साइड पे रखेंगे और इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा भी डाल देंगे ये ऑप्शनल है मैं जब घर में रेडी करती हूँ मैं मीठा सोडा डालना पसंद नहीं करती क्योंकि इससे पेट ख़राब होने का खदशा होता है अब हमने जो कुक ऑयल बनाया था उसके अंदर उसको अच्छी तरह से गर्म करेंगे और अपने कबाब रेडी करके उसके अंदर फ्राई होने के लिए डालेंगे ये देखिए ये मज़े के कबाब हमारे इसके अंदर फ्राई होने के लिए चले गए हैं हमने जो रेड चिली रेडी की थी वो भी इसके साथ इसको फ्राई करने के लिए डालेंगे हम तकरीबन तीन मिनट हाई फ्लेम पर एक कबाब को रेडी करेंगे और दूसरी साइड भी तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे लीजिए हमारे मज़ेदार चपली कबाब रेडी हैं अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे फीडबैक ज़रूर दिएगा दीजिएगा तौर पर सब्ज़ मिर्च के लिए अल्लाह हाफ़िज